चलिए मेरे हाथ को नीचे की तरफ रख करिए। हाँ, 1 2 3 4 5। अब ऊपर की तरफ 1 2 3, उठाइए उठाइए, 4 5। अब इसको बाहर की तरफ करिए, बाहर ले जाइए। हाँ, 1 2 3 ले जाइए, 4 एक बार और 5। अब इसको अंदर लाइए, 1 2 3 4 5। कंधे की मांसपेशी की मजबूती बढ़ाने के लिए एक्सरसाइज हम लोग कर सकते हैं।